अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ दिस अमेजिंग प्रोडक्ट का रिव्यू। ये है जी इलेक्ट्रिक हीटर। और जी ये मैंने बाय किया है दराज से। बहुत अमेजिंग ऑफर चल रही है 12/12 की। स्टिल नाउ यू कैन ग्रैब दिस। माय लाइफ इज सेविंग। ये अमेजिंग है। ये इलेक्ट्रिक हीटर है, मैंने ऑर्डर किया था दराज से। काफ़ी अच्छा है और इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। बहुत अच्छे से ये गर्म कर देता है रूम को। आपके ईज़ी टू कैरी है, कहीं भी आप इसे रख कर जो है यूज़ कर सकते हैं। क्वालिटी बहुत अच्छी है इसकी, फ़ोल्डेबल है। आप इसे कहीं भी लेकर जा सकते हैं कैरी करके। गाड़ी में आप इसे यूज़ कर सकते हैं, लेकर जा सकते हैं, कहीं आप बाहर जा रहे हैं या फैमिली में गेट टुगेदर है और आपको हीटर लाज़मी चाहिए बिकॉज़ आजकल बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है, तो इसकी तो बहुत ज़रूरत होती है हर जगह। आप कहीं भी जा रहे हैं, किसी भी रूम में जा रहे हैं, हॉल में हैं, लाउंज में हैं, तो आप इसे मूव कर सकते हैं ईज़िली और काफ़ी लाइट वेट है। ये मैं अब आपको ऑन करके दिखा रही हूँ कि जी इसकी क्वालिटी कैसी है और ये वर्क किस तरह करता है। आप देख सकते हैं कि मैंने इसे ऑन कर दिया है और ये इंस्टेंटली फ़ौरन से जो है ये अ, हीट अप करने लगता है और काफ़ी अच्छे से जो है वो कमरे को गर्म करना शुरू कर देता है। विदिन 5 मिनट्स आपका कमरा अच्छे से गर्म हो जाता है। एंड द बेस्ट पार्ट इज़ कि ये बिजली बहुत कम लेता है और आपके रूम को बहुत अच्छे से गर्म कर देता है। हाईली रिकमेंडेड है। आप जाकर जल्दी से दराज से ऑर्डर करना चाहते हैं अपने लिए तो ऑर्डर कर सकते हैं और इससे जो है यूज़ कीजिए, अपनी लाइफ को इजी कीजिए। आई होप आप सबको मेरी वीडियो पसंद आती होंगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, कमेंट कीजिए। मज़ीद आपको कोई वीडियो चाहिए, कोई सजेशन आपको करनी है, प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।